नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं बाल रोग नाशक सरल प्रयोगों के बारे में, यानी कि बालकों और बच्चों के रोगों को आप कैसे नष्ट कर सकते हैं, वो भी आसान सी होममेड रेमेडीज़ के द्वारा। जी हाँ, अमर बेल का टुकड़ा बच्चों के गले, हाथ या बालों में बांधने से बच्चों के समस्त रोग मिट जाते हैं। नागर बेल का एक पान लेकर के उसमें तेल लगा करके आग पर गर्म करके बच्चों की छाती पर रखकर उसके ऊपर 2 नग पान और रख करके बांधने से बच्चों के श्वास रोग, हृदय रोग, खांसी, जुकाम और यकृत रोग इत्यादि ठीक हो जाते हैं। हल्दी, दारू हल्दी, मुलेठी, कटेरी और इंद्रजौ प्रत्येक को बराबर मात्रा में लेकर काढ़ा बना करके बच्चों को पिलाने से बच्चों के अतिसार, श्वास एवं खांसी इत्यादि के रोग ठीक हो जाते हैं। बिल्व चूर्ण आधे मासे से 2 मासे तक बालकों को खिलाने से उनका ज्वर और अतिसार रोग मिट जाता है। 3 ग्राम कुटकी के चूर्ण को 1 तोला मिश्री के चूर्ण अथवा शहद में मिला करके चटाने से बालकों का ज्वर उतर जाता है। 1 नग बड़ी पीपल का चूर्ण शहद के साथ शिशुओं को चटाने से उनका जुकाम ठीक होता है। छाती पर सरसों के तेल की मालिश करने से शिशुओं की खांसी में लाभ होता है। लहसुन की कली यानी कि फाँक को पानी में घिस करके बालक को पिलाने से सर्दी की खांसी मिट जाती है। कटेरी के फूलों के 1 रत्ती केसर को शहद में मिला करके शिशु को चटाने से प्रत्येक प्रकार की खांसी मिट जाती है। इसके अलावा कपूर को तेल में डाल करके गर्म करके छाती पर मालिश कीजिए, इससे शिशुओं की खांसी ठीक हो जाती है। 1 रत्ती वंशलोचन पीस करके शहद के साथ शिशु को चटाने से खांसी ठीक हो जाती है। मुनक के 1 नग, काकड़ सिंगी 3 रत्ती और दालचीनी आधा रत्ती मिला करके शहद के साथ बालक को चटाने से खांसी में लाभ होता है। गोरोचन 1 चुटकी भर लेकर के माँ के दूध में घिसकर 2-2 घंटे के अंतराल से दीजिए, शिशु की पसली चलना बंद हो जाता है। गोमूत्र में सेंधा नमक मिला करके 3-3 ग्राम की मात्रा में 4 से 5 बार देने से शिशु की पसली चलना रुक जाती है। अमलतास की 1 फली को जलाकर एवं बारीक पीसकर किसी शीशी में भर करके सुरक्षित रख लें। जब बालक की पसली चल रही हो उस समय यह चूर्ण 1 चुटकी भर चटाएं। इस प्रयोग से तुरंत लाभ होगा। भुना हुआ जीरा कसीस 3 ग्राम और सुहागा अधभुना 3 ग्राम लेकर के बकरी के दूध में पीसकर बाजरे के बराबर गोलियां बनाकर रख लें। 1 या 2 गोली माता के दूध के साथ देने से पसली चलना रुक जाती है। 7 नक लौंग पानी में घिस करके शिशु को देने से शीत ऋतु में होने वाला डब्बा रोग मिट जाता है। 1 रत्ती काली का यानी कि कली का चूना शहद मिलाकर के चटाने से और ऊपर से धारोष्ण दूध पिलाने से सूखा रोग मिट जाता है बच्चों का। मक्का के बीज निकाले हुए भुट्टे को जला करके राख बना लें। यह राख 1 से 2 ग्राम तक की मात्रा में शहद के साथ दिन में 2 से 3 बार चटाने से काली खांसी में काफ़ी ज़्यादा लाभ होता है। गद्दी का दूध 20 ग्राम की मात्रा में प्रतिदिन निरंतर 2 महीने तक शिशु को पिलाने से सूखा रोग में काफ़ी ज़्यादा लाभ प्राप्त होता है। सूर्योदय के पहले गुलर को वृक्ष के दूध की 3 से 4 बूंदें बताशे में भर करके बालक को 15 से 20 दिन खिलाने से सूखा रोग दूर होकर के बालक स्वस्थ हो जाता है। हरी गिलोय के रंग में बालक का कुर्ता रंग करके सुखा लें। यह कुर्ता सूखा रोग में पीड़ित बालक को पहनाए रखने से बालक कुछ ही दिनों में स्वस्थ हो जाता है। बहुत ही गुणकारी प्रयोग है। 2 से 3.5 मासे तक की मात्रा में तालिश पत्र गर्म जल में भिगो करके पिलाने से बच्चे की कुत्ता खांसी मिट जाती है। सरसों के दाने भर कस्तूरी को मक्खन के साथ खिलाने से बच्चों की कुत्ता खांसी यानी कि कुकुर खांसी में लाभ होता है। लौंग को आग में भून करके शहद के साथ चटाने से बच्चों की कुकुर खांसी मिट जाती है। लहसुन की छिली हुई कलियों की माला बना करके कुत्ता खांसी वाले बालक को पहनाने से खांसी में लाभ होता है। ये बहुत ही लाभकारी प्रयोग हैं कुकुर खांसी के लिए। सिगरेट की राख 1 ग्राम और शहद 10 ग्राम को मिला करके 1 से 3 ग्राम की मात्रा में बच्चे को दिन में आप 2 से 3 बार दीजिए। काली खांसी इससे मिट जाती है। बच्चों की काली खांसी में बहुत ही लाभकारी प्रयोग है ये। इसके अलावा फूली हुई फिटकिरी 2 ग्रेन 1 रत्ती और इतनी ही चीनी को मिला करके बच्चे को चटाने से 4 दिन में काली खांसी अपने आप गायब हो जाती है। ये प्रयोग भी बहुत ही गुणकारी है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए बच्चों से रिलेटेड। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।